इंसान मौजूद नहीं है तो फिर ये खिलना शुरू कर देता है। चलिए ठीक है दोस्तों, वो देखिए एक एक पत्ती करके बंद हो रहा है। वो देखिए, ये देखिए करिश्मा, देखिए देखिए, ये देखिए कभी कभी एक एक पत्ती करके भी अपनी पत्तियां बंद करता है। जैसे इसे छू के देखते हैं तो एक साथ ही बंद हो गया। कभी कभी एक पत्तियां बंद कर होके भी बंद होता है। चलिए ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो के इतना काफ़ी है। आपसे फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में। थैंक यू।